Hi guys, myself Venkat Punjabi. I am a research scholar at University of Atacama, Chile, South America. Before coming here, I have taught physics at various levels back there in India from 2013 to 2018. In 2018, I moved here to do my PhD in planetary sciences basically. Okay, so because of this lockdown situation, I have decided to start online classes, live classes, plus recording the lectures. So without wasting any of the time, I will start with your first chapter, which is rotational dynamics. And my approach will be a little different. I will go right through basics, जो भी आपने 11 में सीखा है, जहाँ जहाँ ज़रूरत है उसको revise करेंगे. And I will go right through basics because this basics will be very important for you to prepare for competitive exams. So today we will be covering three different topics. First is a small comparison between linear motion and angular motion. Then what is circular motion and its properties, and then we'll go and discuss uniform circular motion. So let's start with the first topic, which is linear motion. And angular motion, what is the difference between these two? So you have studied in 11th what is linear motion. Basically, what is motion? When a particle is changing its position with respect to time, that is called then the particle is said to be in motion basically. Now if the particle is moving along a straight line with respect to some frame of reference, then the particle is said to be linear motion. If the particle is moving along curved surfaces, it can be a ellipse, it can be a circle basically, or it can just be a curved part of any geometrical surface, then the motion is said to be angular. So what basic parameters, basic quantities you have learned? You have learned what is linear displacement. And I will be talking in terms of vector quantities because it is very important to associate direction when you learn about angular motion. So linear displacement is basically measured in terms of meters, which is length raised to 1. You measure this displacement from the starting point, which is 0 in this case, and then you measure how much is the displacement of that particle. Similarly, in angular motion, the displacement, which is called as angular displacement, is measured in terms of angles, theta, and I will associate a bar, so because direction is important here. So theta bar, which is measured in radians, because radian is SI unit of angular displacement. Similarly, when the particle is moving, we can also specify what is the rate of change of displacement, how much displacement the particle is making per unit time basically. That is velocity measured in meter per second, given by ds bar by dt. One thing that you have to remember here, when we talk about velocity basically, we will always be talking in terms of vector quantities, and you will understand this thing later. Similarly, in angular motion, you define angular velocity omega bar, which is measured in radian per second, and that is nothing but rate of change of angular displacement with respect to time. So बहुत simple है, अगर simple language में बोलने जाए तो एक second में कितना angle cover हो रहा है, that's very simple thing. So what is the rate of change of angular displacement with respect to time? Third quantity is acceleration, linear acceleration a bar. See, in most of the practical life situation, velocity does not remain constant. जब मैं बोलता हूँ velocity does not remain constant, मतलब velocity का magnitude change सकता है. For example, you are riding a bike, आपने 10 किलोमीटर से 30 किलोमीटर का speed per hour का speed आपने कर दिया. So here speed is changing, even though आप straight line में ही move हो रहे थे, आपने direction change नहीं किया, but speed मतलब magnitude of velocity has changed. या फिर direction change हो सकता है.
For example, you are constantly moving with a speed of 30 km per hour, but you change direction. So you have to understand, remember this fact always. The vector quantity kab change hota hai, whenever there is change in magnitude or in the change in direction. So linear velocity, linear acceleration, you have measured in terms of meter per second square, and that was given by dv bar by dt, rate of change of velocity. Similarly, angular acceleration denoted by alpha bar, measured in radian per second square, is given by rate of change of angular velocity d omega bar by dt. राइट, ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए. आगे आने वाले टॉपिक्स में हम लोग लीनियर और एंगुलर मोशंस के जो पैरामीटर्स है उसको रिलेट भी करेंगे, हाउ दे आर रिलेटेड टू ईच अदर, वो भी देखेंगे हम लोग. ओके, नाउ दिस वाज द बेसिक थिंग, डिफरेंस बिटवीन लीनियर एंड एंगुलर मोशन. सेकेंड टॉपिक दैट इज मोर रिलेटेड टू दिस चैप्टर इज सर्कुलर मोशन. एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम फिलहाल मैं सिर्फ बेसिक्स बता रहा हूँ. वी विल गो इन डिटेल्स स्लोली स्लोली एज एंड व्हेन रिक्वायर्ड. पहला क्लास है तो जस्ट आई वॉन्टेड टू गिव यू सम बेसिक्स एंड देन वी कैन गो अहेड इन डिटेल्स बेसिकली. सो सर्कुलर मोशन मतलब क्या? बेसिकली यू हैव अ पार्टिकल विच इज मूविंग अलॉन्ग द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल सेंटर्ड एट सम पॉइंट ओ. तो एक पार्टिकल है जो अलॉन्ग द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल मूव हो रहा है, राइट? So you define circular motion as the motion of a particle along the circumference of circle centered at some center origin, center O basically. Important kya hai properties? Properties of circular motion are very important. There are two basic properties of circular motion. One, it is an accelerated motion. Ye ek accelerated motion hai. Even though अगर पार्टिकल सर्कुलर मोशन कांस्टेंट स्पीड के साथ, वर्ड्स पे ध्यान देना, कांस्टेंट स्पीड के साथ भी परफॉर्म कर रहा होगा, बट द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी एट एवरी पॉइंट इज टेंजेंट. तो अगर ए पॉइंट पे है तो वी बार का डायरेक्शन जो है इट इज अपवर्ड्स. अगर बी पॉइंट पे पार्टिकल होगा तो वेलोसिटी का जो डायरेक्शन है इट इज टूवर्ड्स द लेफ्ट. सो यू हैव टू रिमेंबर यहाँ पे एट एवरी पॉइंट अलॉन्ग द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इज चेंजिंग, हेंस इट इज कॉल्ड एज एक्सेलरेटेड मोशन. मैंने इसलिए पहले बताया कि स्पीड या फिर डायरेक्शन अगर चेंज होता है, मतलब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड या डायरेक्शन चेंज होता है, तो वेक्टर क्वांटिटी विच इज वेलोसिटी विल चेंज, राइट? सो दैट इज वाई इरिस्पेक्टिव ऑफ द स्पीड, दैट इज मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, इट इज एन एक्सेलरेटेड मोशन बिकॉज ऑफ द चेंज इन डायरेक्शन. Second, it is a periodic motion. A periodic motion मतलब क्या basically? Periodic motion मतलब जब motion अपने आप को equal interval of time के बाद repeat करता है. So motion which repeats itself after equal intervals of time is called as periodic motion. For example, अगर आप घड़ी के कांटे देखोगे तो हर एक कांटा जो है घड़ी का, it will repeat itself, मतलब वो वापस उसी पोजीशन पे आएगा पर्टिकुलर टाइम के बाद. सो दैट इज अ पीरियडिक मोशन बेसिकली. तो ये दो प्रॉपर्टीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है. आपको ये जो प्रॉपर्टीज है, ये प्रॉपर्टीज आपको हमेशा याद रखनी है क्योंकि आगे काम में आएगा. ओके, सो लेट्स गो लिटिल बिट इनटू डिटेल्स ऑफ दिस सर्कुलर मोशन एंड लेट्स ट्राई टू सी how linear and angular motion parameters are associated with each other. Okay, so let's see. So basically linear motion, matlab linear velocity v bar, is associated with angular velocity omega bar by, so omega bar cross r bar will give you linear velocity which is v bar. डायरेक्शंस आर वेरी इंपॉर्टेंट, तो मैं हर एक स्टेज पे डायरेक्शन बताऊंगा. इसका डायरेक्शन, ओमेगा बार का डायरेक्शन कैसे दोगे आप? सबसे पहले आपको ये बताना चाहिए कि हम लोगों ने वी बार का डायरेक्शन तो हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे दिया था, विच इज अलॉन्ग द टेंजेंट.
R bar is radius वेक्टर विच इज डायरेक्टेड फ्रॉम सेंटर ऑफ सर्कल टूवर्ड्स द सर्कमफेरेंस, तो ये हो गया आपका R bar। अगर आप इस ओरिएंटेशन से देखोगे तो आप लोगों को ओमेगा का डायरेक्शन समझेगा नहीं, तो फॉर दैट रीजन मैंने लास्ट पेज पे एक इमेज दिया था विच आई विल जस्ट पुट इट हियर, क्योंकि आप लोगों को ये इमेज लगने वाला है बेसिकली दिस वन। तो ये इमेज हम लोग नेक्स्ट पेज पे कॉपी कर लेते हैं सो दैट यू अंडरस्टैंड व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा बार, बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। आगे समझेगा कि मैं क्यों बोल रहा हूँ, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। बेसिकली देखो, द डायरेक्शन ऑफ ओमेगा बार इज गिवन बाय राइट एंड थंब रूल, जहाँ पे आपको ये बोल रहे हैं कि कर्ल योर फिंगर्स इन द डायरेक्शन ऑफ मोशन। तो यू हैव टू कर्ल योर फिंगर्स इन द डायरेक्शन ऑफ मोशन एंड आउटस्ट्रेच द थंब, थंब को आप आउटस्ट्रेच करो। सो लेट्स सी, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मोशन। फॉर एग्जाम्पल द पार्टिकल इज परफॉर्मिंग सर्कुलर मोशन इन दिस डायरेक्शन, पर्टिकुलर ओरिएंटेशन दिया है मैंने आपको इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और आपका थंब जो है ऊपर के डायरेक्शन में है, राइट। सो इफ द कर्ल फिंगर्स गिव यू डायरेक्शन ऑफ मोशन, देन द थंब विच इज आउटस्ट्रेच थंब विल गिव यू द डायरेक्शन ऑफ एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा बार। बहुत इजी है, आपको करना क्या है, आपका राइट हैंड लेना है, उसमें आपके फिंगर्स को कर्ल करना है, थंब को बाहर की तरफ निकालना है, आउटस्ट्रेच करना है। कर्ल फिंगर्स का डायरेक्शन जो है वो आपका मोशन का डायरेक्शन है, तो थंब आपको देगा वेलोसिटी का डायरेक्शन। ओके, अगर ये नहीं याद रख पाए तो देयर इज अनदर वे आउट, बहुत सिंपल है। क्योंकि हमने अभी देखा कि अगर पार्टिकल ए पोजीशन पे था, वेलोसिटी का डायरेक्शन अलोंग द टेंजेंट था, यू हैव टू रिमेंबर इट इज अलोंग द टेंजेंट, ओके, इट इज इनसाइड द प्लेन ऑफ द स्क्रीन, और ये था आपका आर बार। तो आर बार क्रॉस वी बार अगर आप इमेजिन करोगे तो आर बार क्रॉस वी बार का जो प्रोडक्ट होगा विच इज ओमेगा बेसिकली, और अदर वे अराउंड इफ यू आर गेटिंग इट इट्स ओके, अदरवाइज यू हैव टू यूज योर राइट हैंड थंब रूल। सो आई वुड सजेस्ट यू बेटर यू यूज राइट हैंड थंब रूल बिकॉज इट विल बी अदरवाइज अ मिस। एनीवेज, सो यू हैव टू रिमेंबर हाउ टू डिफाइन डायरेक्शन ऑफ ओमेगा बार। इंटरेस्टिंगली जो डायरेक्शन ओमेगा बार का होगा वही डायरेक्शन अल्फा बार का होगा, मतलब एंगुलर एक्सेलरेशन का डायरेक्शन होगा, बट देर इज ओनली वन कंडीशन। थोड़ा सा आपको ये रिवाइज करना पड़ेगा, आपने एक्सेलरेशन डिफाइन कैसे किया था, रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू टाइम, मतलब क्या, मतलब फाइनल वेलोसिटी बार माइनस इनिशियल वेलोसिटी बार अपॉन फाइनल टाइम माइनस इनिशियल टाइम। फाइनल टाइम इनिशियल टाइम मतलब जब आप वेलोसिटीज को मेजर कर रहे हो, आपने पहले मोमेंट पे जब वेलोसिटी मेजर किया दैट इज इनिशियल टाइम, फिर आपने 5 सेकंड के बाद मेजर किया दैट इज फाइनल टाइम। ओके, अब अगर आपका फाइनल वेलोसिटी इट इज ग्रेटर देन इनिशियल वेलोसिटी, फॉर एग्जाम्पल पहले आपका वेलोसिटी था 5 रेडियन पर सेकेंड, बाद में हो गया 10 रेडियन पर सेकेंड, वेरी सिंपल थिंग। तो फाइनल एंगुलर वेलोसिटी इज ग्रेटर देन इनिशियल। ओके, तो इस केस में जो न्यूमरेटर है अल्फा बार का दैट इज पॉजिटिव, राइट। सो आई विल जस्ट राइट इट लाइक दिस, देयर फोर ओमेगा एफ माइनस ओमेगा इनिशियल इज पॉजिटिव, दैट मीन्स अल्फा बार इज पॉजिटिव। अल्फा बार पॉजिटिव मतलब डायरेक्शन ऑफ अल्फा बार इज सेम एज दैट ऑफ ओमेगा बार। सो डायरेक्शन डायरेक्शन ऑफ एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा बार इज सेम एज ऑफ एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा बार। ओके, बट अगर उल्टा है, राइट, उल्टा है मतलब क्या, द मोशन इज डी एक्सेलरेटेड, मतलब क्या बेसिकली, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको सिंपल लाइफ एग्जाम्पल देता हूँ कि आपका घर का जो फैन है पहले वो 1 की स्पीड पे चल रहा था, फिर आपने उसको 2 की स्पीड पे कर दिया, तो वो हो गया आपका पहला केस वेयर फाइनल वेलोसिटी इज ग्रेटर देन इनिशियल। सेकेंड केस में आपने उल्टा किया, सेकेंड स्पीड से आपने फर्स्ट स्पीड पे कर दिया फैन को, तो उसका स्पीड कम हो गया, मतलब फाइनल वेलोसिटी एंगुलर वेलोसिटी इज लेस देन इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी।
इस केस में आपका जो न्यूमरेटर होगा ओमेगा एफ माइनस ओमेगा इनिशियल दैट विल बी नेगेटिव, राइट, दैट विल बी नेगेटिव, देयरफॉर अल्फा बार विल बी नेगेटिव। ओके, इसका मतलब क्या हुआ, डायरेक्शन ऑफ अल्फा बार इज अपोजिट टू दैट ऑफ, इज अपोजिट टू दैट ऑफ ओमेगा बार, राइट। तो आई विल जस्ट पुट अनदर एरो हियर, तो उस केस में आपका अल्फा बार का डायरेक्शन होगा उल्टा, अपोजिट टू दैट ऑफ ओमेगा बार। तो आपको सिर्फ समझना इतना है कि इनिशियल और फाइनल एंगुलर वेलोसिटी के वैल्यू पे डिपेंड करता है एंगुलर एक्सेलरेशन का डायरेक्शन। इट कैन बी इधर इन द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी और अपोजिट टू दैट ऑफ डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। इट्स एज सिंपल एज दैट, बहुत सिंपल सी चीज़ है ये। तो यू हैव टू ऑलवेज रिमेंबर दिस थिंग, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सो यू हैव टू रिमेंबर दिस। ओके, नाउ आई अज्यूम दैट यू हैव अंडरस्टूड दिस। अब एक और चीज़ है, बेसिकली हम लोगों ने वेलोसिटी को वेक्टर फॉर्म में डिफाइन कर दिया था, बट वी हैव टू ऑल्सो डिफाइन इन स्केलर फॉर्म विच इज़ वेरी इजी, दैट इज आर ओमेगा। सो वी इज इक्वल टू आर ओमेगा इज स्केलर फॉर्म ऑफ, स्केलर रिलेशन बिटवीन एंगुलर एंड लीनियर वेलोसिटी बेसिकली। ओके, लेट्स गो टू नेक्स्ट टॉपिक विच इज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। सो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन इज क्वाइट सिंपल टॉपिक, ओके। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, अगर पार्टिकल सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है और उसका स्पीड कांस्टेंट है, मैं बार बार इस वर्ड को हाईलाइट कर रहा हूँ, स्पीड कांस्टेंट है, तो मोशन को बोलेंगे हम लोग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। सो इफ द पार्टिकल और ऑब्जेक्ट इज परफॉर्मिंग सर्कुलर मोशन विथ कॉन्स्टेंट स्पीड, सर्कुलर मोशन विथ कॉन्स्टेंट स्पीड, मैं वेलोसिटी नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है, देन द मोशन इज कॉल्ड एज, देन द मोशन इज कॉल्ड एज यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, और इन शॉर्ट जस्ट यू सी एम, यू सी एम। ओके, ऑल राइट, तो आपको यहाँ तक समझ गया। तो नेक्स्ट थिंग इज, इवन दो स्पीड इज कॉन्स्टेंट बट डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी वेक्टर इज चेंजिंग एट ईच पॉइंट, क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रहा है, डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो वेलोसिटी चेंज हो रहा है, हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी का डायरेक्शन टेंजेंट होगा। आपको ये समझना है, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बोलने जा रहा हूँ, राइट, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझे पूछते हैं कि यहाँ पे तो स्पीड कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन कहाँ से आया, तो फोर्स कहाँ से आया, तो ये समझने में बहुत इंपॉर्टेंट है आपको। बिकॉज डायरेक्शन इज चेंजिंग ऑफ वेलोसिटी, देयर विल बी एन एक्सेलरेशन, वहाँ पे एक्सेलरेशन होगा, और उस एक्सेलरेशन को हम लोग बोलते हैं रेडियल एक्सेलरेशन, राइट। सो इन यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन देयर इज रेडियल एक्सेलरेशन एंड दैट एक्सेलरेशन इज कॉल्ड एज सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, सिंस ओनली द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इज चेंजिंग, ओनली द डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी इज चेंजिंग, वेलोसिटी इज चेंजिंग एट एवरी इंस्टेंट ऑफ टाइम, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि हर एक पॉइंट पे इसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, एट एवरी इंस्टेंट इन सच अ वे दैट
in such a way that velocity is always tangential. Velocity is always tangential. Hence, the motion is accelerated. Hence, the motion is accelerated motion. Is accelerated motion. Okay. And the acceleration is called as radial acceleration or centripetal acceleration and is given by the acceleration is called as radial or centripetal acceleration. देखो centripetal का मतलब होता है towards the center. Very simple thing. Centripetal towards the center is called as centripetal or radial acceleration and is given by तो इसका फॉर्मूला बहुत बेसिक है. फिलहाल मैं लिखता हूँ इसको ए आर बार इक्वल टू माइनस ओमेगा स्क्वायर आर बार. ये डिराइव कैसे होगा कैसे करेंगे वो हम देखेंगे आगे इन द अपकमिंग लेक्चर्स. आई विल टॉक अबाउट इट. अगर आपको एक्सेलरेशन के सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करनी है डायरेक्शन की नहीं. ओके तो फर्स्ट ऑफ ऑल जस्ट टू टेल यू हियर कि ये माइनस क्यों आया. बाकी डिराइव कैसे होता है हम देखेंगे आगे. ये माइनस क्यों आया क्योंकि देखो मैंने आपको अभी भी बताया कि ये जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है ये टूवर्ड्स सेंटर है. देखो अभी आर बार कहाँ पे है. आर बार इज पॉइंटिंग आउटवर्ड्स फ्रॉम सेंटर टू द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल राइट. पर ये जो एक्सेलरेशन है ये सेंट्रिपिटल है टूवर्ड्स सेंटर है. मतलब एक्सेलरेशन का डायरेक्शन जो होगा दैट विल बी अपोजिट टू दैट ऑफ रेडियस वेक्टर. इसलिए ये नेगेटिव साइन आया. सो नेगेटिव साइन का मतलब होता है एक्सेलरेशन इज डायरेक्टेड इनवर्ड्स. इज डायरेक्टेड इनवर्ड्स. ओके दैट इज व्हाट यू हैव टू अंडरस्टैंड. इन टर्म्स ऑफ मैग्नीट्यूड ए आर बार इक्वल टू ए इज इक्वल टू ओमेगा स्क्वायर आर. क्योंकि हम लोग यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करें तो वी विल नॉट राइट नेगेटिव साइन. बट वॉट वी नो इज बट वी इज इक्वल टू आर ओमेगा which means omega is equal to v by r. Therefore, a will be equal to v square by r square into r. That will be v square by r. Or if you further simplify, it will be v omega. So there are three formulas for centripetal acceleration. A is equal to omega square r. A is equal to v square by r. A equal to v omega. बहुत basic आज मैंने लिया. और क्योंकि आपका ये पहला सेशन है तो मैं इसको थोड़ा शॉर्ट रखने वाला हूँ. एंड बिकॉज आई वांट फीडबैक फ्रॉम योर साइड कि कहाँ इम्प्रूवमेंट्स की ज़रूरत है. मैं समझ रहा हूँ थोड़ा सा हैंड राइटिंग मैं इम्प्रूव करूँगा बाय माय ओन. एंड इफ़ यू हैव एनी अदर डाउट्स मेरा कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर पहले पेज पे है तो यू कैन जस्ट कॉन्टैक्ट मी इन दैट ऑन दैट व्हाट्सएप नंबर. And feel free to give me tips, give me your advices, whether you like it or you don't like it. तो हम वैसे अकॉर्डिंगली करेंगे. और लाइव क्लासेस के लिए भी ऑप्शन है. लाइव क्लासेस में बेसिकली ऐसा है कि आई हैव अ प्लेटफॉर्म लाइक बेसिकली जैसे आपने सुना होगा स्काइप या जूम वैसा प्लेटफॉर्म है जिसमें मैं लाइव पढ़ाऊँगा और आप लोग क्वेश्चंस भी पूछ सकते हो आप लोग डाउट्स भी पूछ सकते हो. तो फील फ्री टू कॉन्टैक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप फॉर दैट. थैंक यू सो मच. वी विल मीट सून अगेन विद द सेकेंड पार्ट ऑफ दिस लेक्चर. अंटिल देन टेक केयर स्टे इनसाइड एंड स्टे सेफ.